السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. بات چل رہی تھی خوارج کے عقائد کے متعلق اور ان کی جو آراء اور افکار ہیں، تو یہ عمومی خوارج کی باتیں ہو گئی، ورنہ خوارج کے لیے ایک ہی چیز کافی ہے کہ وہ کبیرہ گناہوں پر تکفیر کرتے ہیں. کبیرہ گناہ پر تکفیر کرنا بندے کو خوارج میں بنا دیتا ہے، چاہے وہ بندہ اہل سنہ والجماعہ کے یا اہل حدیثوں یا سلفیوں کے درمیان کا ہی بندہ کیوں نہ ہو. بندہ اپنے آپ کو اہل حدیث سمجھتا ہو لیکن تکفیر کرنے میں ایک نمبر کا دھڑلے سے تکفیر کرنے والا ہو، تو وہ خوارج میں سے خارجی ہے. خوارج کے لیے بغاوت کا عالم، عالم بغاوت بلند کرنا ضروری نہیں ہے. یہ بات ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ بات علماء نے کہ ابن حزم نے کہہ رکھی ہے، ابن حجر نے نقل کی ہوئی ہے اپنی فتح الباری کے اندر. ابن حجر نے ابن حزم سے نقل کی ہے، اور ابن حجر سے نواب صدیق حسن خان بھوپالی رحمۃ اللہ نے نقل کی ہے اپنی کتابوں میں. دیکھیے آپ، مطلب ہمارے یہاں تک پہنچ گئی. ابن حزم گرچہ وہ ظاہری ہیں لیکن انہوں نے فرق کے باب میں کتابیں لکھی ہیں، تاریخ اور ضابطہ اور اصولی بھی ہیں وہ، اصول فقہ وغیرہ میں بھی ان کے محدث بھی ہیں وہ، اور کیا نام ہے، فقیہ بھی ہیں. تو ابن حزم نے یہ بات کہی، کیونکہ فرق کا کے ماہرین میں سے ہیں، الفصل بہت بڑی مشہور کتاب ہے ان کی. تو یہ تو اردو میں لکھا ہوا ہے اس میں، کہ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آپ خوارج کے باب میں جب جائیں گے ابن حزم کے یہاں، تو پائیں گے ابن حزم کہتے ہیں کہ اصل الخوارج یا علامت الخوارج، اصل جس سے خوارج متمیز ہو کے خوارج بنتے ہیں، ما بین الامتیاز علامت کیا ہے، وہ ہے تکفیر. بس جس کے ہاں بغیر ضابطے کے تکفیر ہو، بغیر، اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ اہل سنہ کے یہاں تکفیر نہیں ہے. ہمارے یہاں تکفیر ہے، لیکن تکفیر ہمارے یہاں منضبط ہے، مشروط ہے. صرف اس جملے پر آپ یہ مت سوچنا کہ جو بھی تکفیر کرے وہ خوارج نہ. آپ نے پڑھا ہے پیچھے عقیدہ تحابیہ میں، شرح عقیدہ تحابیہ میں، کہ اگر قول کفر ہو تو بلا تأمل یہ بات کہا جائے گا کہ ہذا قول کفر، یہ کفر ہے، یہ جو بات کہی گئی ہے، کسی نے کوئی بات کہی ہم کہیں گے یہ کفر ہے. اس میں تو اہل سنت کا اختلاف ہے ہی نہیں سرے سے. اور یہ بھی کہیں گے بغیر نام لیے کہ ایسی بات کہنے والا کافر ہے، یہ بات کفر ہے اور اسے کہنے والا کافر ہے، یہ عمل کفر ہے اور اسے کرنے والا کافر ہے. یہ اہل سنت کے ہیں یہ دونوں جملے بلا اختلاف مقبول بھی ہیں، مستعمل بھی ہیں، اور رائج بھی ہیں، اور جائز بھی ہیں. سمجھ آ رہی بات کی نہیں آ رہی؟ جی سر. اصل جو مسئلہ جہاں سے اہل سنہ یا اہل حدیث اور سلفی حضرات، متبعین سلف اور خوارج جہاں سے جدا ہوتے ہیں، وہ ہے کہ اس عمومی بات کو کسی خاص شخص پر فٹ کرنا. مان لیا ہم نے کہا کہ یہ کوئی پوچھے کہ غیر اللہ کے لیے یا غیر اللہ کے نام کی قسم کھانا یا غیر اللہ کے لیے سجدہ کرنا، شرکیہ کام وغیرہ، یا دین کا مذاق اڑانا، اس طرح کے جو بھی کفریہ کام ہیں،
पूछे कि ऐसा इसका हुक्म क्या, हम कहेंगे कुफ्र है। ठीक, और कोई पूछे कि अगर कोई बंदा ऐसे करता हो तो क्या उसका क्या हुक्म है, हम कहेंगे ऐसा बंदा काफिर है। समझ आ गई बात? जी शेख, जी शेख। अब ये सवाल जिस बंदे ने किया वो तो जानता था कि किसने ऐसा काम कर रखा है, शिर्किया या कुफरिया, लेकिन उसने हमसे जब सवाल किया तो नाम लिए बगैर किया। इस बात पे आप लोग बहुत तवज्जो दीजिएगा। यहाँ ये दहजुन मजल्ला है, वो जो आप बोल रहा ना पिछली बार उसमें शराब कुल शराब पर है ना, दहजुन मजल्ला, ये मजल्ला है, मजल्ला पे अकदाम है, यहां से कदम फिसलता है कि जब फतवा आता है तो फतवा उम्मन तक रजुलून यकूलु कदा या ज़ैदुन अमिन अन्नास, आम तौर पे मतलब नाम फतवे में बंदे का नाम लेके किसी ज़ैदुन व फलानु व फलानु ऐसे आम फर्जी नाम दे देते हैं फतवों में। फतवा आया कि अगर कोई आदमी ये वाली बात जुबान से अदा करता है या ये वाला काम करता है तो क्या हुक्म है, मुफ्ती ने कहा कि ये काम या ये फेल या ये बात कुफ्र है और ऐसा करने वाला काफिर है, कह दिया। अब जिसने फतवा पूछा उसने इस फतवे को लेके कहा फलान अंत काफिर है, तू काफिर है, क्यों, क्यों? देख मुफ्ती साहब का फतवा है तेरे बारे में। समझ आ रही बात? ये फतवा जैद के लिए नहीं है, जिस जैद को बुला के आप क्या नाम बता रहे हैं कि ये तू काफिर हो गया, बकर और खालिद के लिए नहीं है ये फतवा, गैर मुतय्यन शख्स के लिए है। जो लोग गैर मुतय्यन फतवे को मुतय्यन शख्स पे डाल देते हैं, इसको मुअय्यन और गैर मुअय्यन अरबी में बोलते हैं, मुतलक और मुअय्यन, उर्दू में हम गैर मुतय्यन कह सकते हैं। गैर मुतय्यन शख्स के लिए जो फतवा दिया गया है या जो हुक्म आया है उस हुक्म को मुतय्यन शख्स पर, मारूफ शख्स पर फिट करना ये हमारे मनहज में नहीं है, जायज नहीं है। अब एक फतवा तो हम दे देते हैं और एक फतवा हदीस ने दे दिया है। भाई कल बात आई थी ना सिबाबुल मुस्लिम फुसूकुन व क़तालुहु कुफ्रुन, ये हदीस का फतवा है, अल्लाह के मुसलमान का फतवा है कि आपने कहा मुसलमान को गाली देना फिस्क है और उससे कताल करना कुफ्र है, खुली हुई बात है। इसमें मजीद किसी मुफ्ती के फतवे की जरूरत है क्या, बताइए? नहीं, जब किसी मुफ्ती के फतवे की जरूरत नहीं है अब जिसको भी देखेंगे कि मुसलमान को वो मार, आजकल तो बड़ी छोटी छोटी बातों में बंदूकें और वो क्लैशनकोफ निकल आती हैं, AK-47 निकल आती हैं और तरह तरह के हथियार निकल आते हैं। अब कितालुहु कुफ्रुन, खुला फतवा है देश का, यहां पे खारिजी जहन का इंसान जब आएगा वो कहेगा ये सब काफिर हो गए जिसने जंग बंदूक निकाली, हदीस कह रही है ना। यही काम खवारिज का है कि फतवा तो हमारे गांव के लोगों के लिए ना अल्लाह ने भी नहीं हदीस सुनाई और ना ही हमारे गांव के जिस जिस बंदे ने तलवार निकाली या बंदूक निकाली उस बंदे के लिए तो यह हदीस नहीं ना है, ये तो आम मुसलमान के लिए है ना, गैर मुतय्यन शख्स के लिए है ना। अब गैर मुतय्यन शख्स के बारे में जो बात आई है वो मुतय्यन शख्स पे फिट कर देना बिला किसी और दूसरी चीज को देखे, बिला शर्त, बिला कवायद के, बिला किसी तामुल के, बिला तरद्दुद, बस डायरेक्ट हदीस में आ जाए तो खलास तुम काफिर। ये ज़हनियत वाला इंसान खारजी है, इस बात को जान लीजिए मशाइख आप लोग। अब हमारे दरमियान अहले हदीसों में मालूम है कितना फितना पाया जाता है, खासकर पड़ोसी मुल्कों में बेशुमार अहले हदीस आपको ऐसे मिलेंगे जो बरेलवियों के हाथ का, उनके अगर वो कसाई है, असाब है बरेलवी, उसके उसका गोश्त नहीं खाते,
बरेलवी के हाथ का जबीहा नहीं खाते। उनकी मस्जिदों में नमाज नहीं पढ़ते, उन्हें काफिर समझते हैं अलल इतलाक। और आवाम को और बाज नौजवानों को छोड़िए, हमारे हिंदुस्तान के बाज दाई हजरात जो गल्फ में काम करते हैं और पड़ोसी मुल्कों के दाई हजरात, बड़े बड़े नाम हैं, बहुत बड़े बड़े नाम, तो आज के बड़े एहतमाम और एहतराम से जो लिए जाते हैं, वो लोग भी तकफीर में बेलगाम है। बरेलवियों की मुतलक तकफीर, देवबंदियों की मुतलक तकफीर, मुतलक उमूमी सारे देवबंदी काफिर, सारे के सारे बरेलवी काफिर। आप जानते हैं उन लोगों को, और नाम भी हम लें तो कोई हरज की बात नहीं है इसमें, मेराज रब्बानी, तौसीफुर रहमान, और तौसीफुर रहमान के बड़े भाई तालिबुर रहमान, इनके नजदीक तालिबुर रहमान से मेरी खुद की गुफ्तगू है। एक मजलिस में तालिबुर रहमान और तौसीफुर रहमान एक साथ हम बैठे हुए थे, एक साथ, और भी लोग थे। तौसीफुर रहमान ने खुद सवाल किया, भाई जान देवबंदियों की मस्जिद नमाज पढ़ने का हुक्म है, उसने हमें छिड़ाने बताने के लिए हो कि हम लोग जान रहे हैं हमारा उनका मतलब क्या है और उनके भाई साहब क्या सोचते हैं, हमें बताना है। वो जानते हैं ना कि हम लोग जामिया इस्लामिया में पढ़ते थे, तो जामिया इस्लामिया वाले लोग वाले जल्दी उनकी बात मानते नहीं है, इन दाइयों की जो जालियात में काम करते हैं। बात सुन रहे आप लोग? जी जी शेख। तो मौलाना मुफ्ती आजम जनाब प्रोफेसर सैयद तालिबुर रहमान, प्रोफेसर लिख रहे थे ना उनके नाम के आगे, जवाब देते हैं कि जो है जायज नहीं है, नहीं पढ़ सकते नमाज उनके पीछे। ऑटोमेटिक सवाल हमारे जुबान पे आया, शेख क्यों? बोले ये सब कुफार है, इन्हें क्यों, किसलिए कुफार है? इसलिए कि ये अपने जिन उलमा की पैरवी करते हैं वो उलमा कुफार है, ये तकलीद करते हैं, तकलीद को शिर्क है, इस एतवार से भी कुफार है। दूसरी, ये जिन लोगों को मानते हैं अपना इमाम अपना पेशवा, वो लोग भी शिर्क और कुफर में मुब्तला है। वहदतुल वजूद का नजरिया इनके उलमा के पास है, और वहदतुल शुहूद और हुलूल वगैरह के नजरिए इनके पास हैं, बल्कि इद्दाए नबुव्वत वगैरह के और बहुत सारे ऐसे शिरकिया और कुफरिया बिदआत इनके पास हैं जो इनको इस्लाम के दायरे से खारिज करती हैं, और ये लोग अपने अइम्मा के पीछे चलते हैं। तो असल ये है कि ये अपने इमामों के अकीदे पर हैं, अपने उलमा के अकीदे पर हैं। रशीद अहमद गंगोई नहीं, मौलाना अशरफ अली थानवी का वाकया है कि उनसे उनके शागिर्द ने कहा कि हजरत मैं ख्वाब देख रहा था, तो ख्वाब में मैंने कलमा पढ़ रहा था, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह, लेकिन मेरी जुबान से मोहम्मद रसूलुल्लाह की जगह अशरफ अली रसूलुल्लाह निकल रहा था। ये वाकया उन्होंने नहीं सुनाया, हम सुना रहे हैं आपको, मतलब थोड़ा सा ये बताने के लिए कि उनके आलिमों में ये मसाइल हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह नऊज़ बिल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह, इस तरह का लफ्ज निकल रहा था। तो अशरफ अली साहब ने ये नहीं कहा कि ये तो कुफरिया जुमला है, तुम इस्तग़फार करो, तौबा करो अल्लाह ताला से, माफी मांगो कि अल्लाह ये गलती से निकल गया मेरे, कोई बात नहीं, ये तुम हमारे मुरीद हो तो तुम्हारे दिल में हमारी मोहब्बत है, तो ये उस्ताज और शेख से बे इंतहा मोहब्बत और अकीदत की वजह से निकला है, कोई हर्ज की बात नहीं, ये अकीदत की दलील है, मोहब्बत की दलील है।
समझ आ रही बात कि नहीं आ रही? जी शेख, जी शेख। तो ये इस तरह के जुमले नबुवत का दावा सारे उलमा देवबंद ने किया हुआ है खामोशी के साथ, अगर आप देखें तो सबके पास आपको मिलेगा। समझे कि नहीं? मौलाना ज़करिया शेखुल हदीस साहब जो फ़ज़ाइल आमाल के मुसन्निफ हैं, उनके उनके हक में भी क्या नाम है, ये इस तरह की बातें कही गई हैं कि वो एक साहब कहने लगे कि जो है वली कामिल की किताब है उसमें कि मौलाना शेखुल हदीस साहब जब मदीना में रहते थे तो उनके कपड़े हमारे घर पे धुलते थे। तो हमारी बेगम साहिबा कहती हैं कि पता नहीं, समझ नहीं आता है कि जब हजरत के कपड़े जब धुलने आते हैं तो पानी के अंदर ऐसी खुशबू फूटने लगती है तब में, कि ऐसी खुशबू मैंने कभी नहीं सुनी, ना कभी नहीं सूंगी, ना कभी देखी कहीं किसी के पास। और वो फिर टब में कपड़े धुलने के बाद पानी जब बहाती तो पूरा नाली में होते हुए घर से जहां तक पानी जाता वहां तक खुशबू फूटती रहती। ये खुशबू नबुव्वत है, अल्लाह के रसूल के पसीने में खुशबू थी ना। हाँ जी शेख, जी शेख, जी शेख। हमारे हमारे उलमा को क्यों दूर रहे? और ज़करिया साहब से पहले इलियास साहब जो तबलीग जमात के मुअस्सिस हैं, उन्होंने कहा कि रशीद अहमद गंगोही साहब से आके उन्होंने शिकायत की कि हजरत पता नहीं जब मैं नमाज में और जिक्र में होता हूं तो मुझे क्या नाम है सर पे बहुत बोझ महसूस होता है, बहुत ज्यादा, जैसे दब जाएगा मेरा सर, टूट जाएगा मेरा जिस्म, बिल्कुल कुचल जाएगा, और मुझे ऐसे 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 ऐसा सब होता है। फिर दीन की बहुत सी बातें मेरे दिमाग में आती हैं, बहुत सी चीजें आती हैं। तो रशीद अहमद गंगोही ने क्या कहा, अरे तुमने तो वही सवाल कर दिया जो हजरत मौलाना कासिम नानोतवी साहब ने हम सबके उस्ताद हजरत मौलाना इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की से किया था। देखा, यही सवाल कि जिक्र के वक्त और नमाज के वक्त सर पे और जिस्म पे बोझ का एहसास, यही सवाल जो तुम आज मुझसे कर रहे हो, ये सवाल हमारे मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी जो देवबंद के मदरसे के बानी है, ये इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की से कर चुके हैं। ये बगल वाले मक्की सारे उलमा देवबंद के जो बड़े बड़े उलमा के नाम आ रहे हैं, इन सबको उस्ताद है। और अहले हदीसों का दुश्मन है, मियां से के बदर हुसैन मुतदल्ली के खिलाफ जिन लोगों ने साजिश की थी हज के जमाने में, उनमें से है। तो मियां इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की ने क्या जवाब दिया था कासिम नानोतवी को उनके इस सवाल पर कि हजरत जब मैं जिक्र करता हूं या कुरान पढ़ता हूं या नमाज पढ़ता हूं तो ऐसे ऐसे बोझ महसूस होता है, तो मैं भी तुम्हें वही जवाब दे देता हूं क्योंकि तो तुम्हारा सवाल सेम है, मुश्किल तुम्हारी सेम है। बोले, उन्होंने कहा था कि ये फैजान नबूवत है, नबूवत का फैज है जो तुम पर तारी होता है। नबूवत नहीं कहा, नबूवत का फैज है। तो बहरहाल इसमें हमारा जाना मकसद नहीं है। इतनी सब बकवासें और बिदातें और खुराफात के बावजूद अहले सुन्ना वल जमा का मौकिफ और मनहज यह है कि ऐसे लोगों को यकदम सिर्फ ये जुमला पढ़ने के बाद फौरन तकफीर नहीं की जाएगी, समझे कि शराइत का लिहाज किया जाएगा और मवाने से की रोशनी में उन तकफीर को, मवाने का एतबार किया जाएगा, शराइत का लिहाज किया जाएगा। लेकिन हजरत मौलाना प्रोफेसर सैयद तालिबुर रहमान साहब जो है कहते हैं कि नहीं, ये सब देखिए कुफर सब भरा है। और इमदादुल्ला साहब के बारे में भी सुन लीजिए जुमला था कि हम आपको बता रहे हैं, ये सारी मिसाल उन्होंने नहीं दी क्योंकि वो भी अद्यबंदिया और अल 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 तबलीगिया वाली जो किताब है उसमें लिख चुके हैं, ये सब आप पढ़िए तो आपको पता चलेगा। एक मरतबा हाजी इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की या जब हिंदुस्तान में रहते थे तो एक मरतबा अपने मुरीदीन के पास, शागिर्दों के पास जब कमरे में से अंदर से तशरीफ लाए
बैठ गए तो एक शागिर्द जो है उनके कंधे वंधे दबा, उनसे उन्होंने कहा अरे फलां इधर आ, मेरी कमर दबा दे, थोड़ा दर्द हो रहा है कमर में, बैठे हुए थे मजलिस में, तो वो कमर दबाने लगा, तो वो कहने लगा हजरत अरे ये तो आपकी कमर में चोट मतलब कुछ खराशें लग गई हैं, और फिर देखा कि अरे आपकी लुंगी भीगी हुई है और लुंगी से दरियाए शोर की बू आ रही है, दरियाए शोर की बू आ रही है, मतलब समुद्री पानी की बू अलग होती है ना, नमकीन पानी खारा पानी होता है उसकी बू अलग होती है, तो दरियाए शोर की बू आ रही है, तो क्या बात है हजरत? बोला नहीं कुछ नहीं, रहने दो। हजरत बताइए तो क्या बात है, आप तो यही कमरे में थे और आपको ये लुंगी भीगी हुई कैसे, और पानी तो यहाँ गानी मच हो रहा है, समुद्री पानी की बदबू है। तो जब उसने बार बार इकरार किया तो उसने तो हजरत बोले कि असल में तुम्हारा एक विलायती भाई समुन्द्र में सफर कर रहा है, तो उनका जहाज खतरे में था, तूफानों की वजह से डूबने के हालात में आ गया था, तो उस बंदे ने तसव्वुर शेख का एक अकीदा इनका पाया जाता है ना उसमें तसव्वुफ में, तसव्वुर शेख, तसव्वुर शेख करते हुए वो चूंकि मेरा मुरीद है तो उसने मेरा का तसव्वुर किया, तो उसने कहा कि हजरत आकर की मदद कीजिए, अब अगर आप मदद नहीं करेंगे तो कब करेंगे। जब उसने मुझे पुकारा तो मैं उसकी मदद के लिए गया और जाके मैंने समुंदर में उनका उनकी कश्ती जो डूबने के हालात में थी, मैंने अपनी कमर से थोड़ा सा टेक लगा के उसको धक्का देके आगे वहां उस जगह से निकाला जहां भंवर में कहीं किसी का फंसने जा रही थी या डूब रही थी, तो मैंने उसको टेक लगाया, इसीलिए मेरी लुंगी भीग गई और इसीलिए मेरी कमर पे ये खराश आ गई। लाजवाब फैंटेसी, फैंटेसी है ये जी शेख, क्या है फैंटेसी? फैंटेसी बल्कि साईफाई है, साइंटिफिक फिक्शन है, क्या है? साइंटिफिक फिक्शन। और वो साईफाई साइंटिफिक फिक्शन जो आजकल नॉवलों में और उसमें सब चलता है, जब से ये शुरू हुआ है 19वीं सदी से अमेरिकन और इंग्लैंड के राइटरों ने जब से लिखना शुरू किया साइंटिफिक फिक्शन पे, उन नावलों के साईफाई जो वो था मतलब उस पर आने वाली नावलों से पहले का ये वाकया है। गोया साइंटिफिक फिक्शन का तसव्वुर हजरत वाला ही इसके मौसे से। कमरे में बैठे कहीं नहीं गए, अपनी खानकाह में तशरीफ फरमा है और कमरे से बाहर निकलते हैं तो लुंगी भीगी हुई है और कमर पे जो है खराश के निशान है। अरे भाई जब आप यहां से गए किसी को पता नहीं चला और वापस कब आए पता नहीं चला, तो कपड़े भीगे हुए पहन के क्यों बाहर आ रहे हो? अंदर बदल के आना चाहिए आपको है? और दूसरी चीज, आपकी कमर में खराश क्यों आ गई भैया? इतने बड़े ताकतवर आप हैं कि लोहे का नाम है, बगैर किसी सवारी के, बगैर हवाई जहाज के आप उड़ करके कैसे चले गए समुंदर में, और इतने बड़े पांव हैं आपके, आप कौन सी वाली मशीन और कौन सी वाला तैराकी का आपका निजाम है कि आपने समुंदर में खड़े होकर अपनी कमर से टेक लगा के जहाज को निकाल दिया? जब इतनी ताकत आपके पास है तो फिर ये खराश कैसे लग गई आपको? और खराश लगी भी तो जरूरी है कि तालिबे इल्म से कहें कि आओ मेरा पैर सर दबो, मेरी पीठ और कमर दबा दो कि मुझे दर्द हो रहा है। इतना बड़ा जहाज हिला दिया आपने और इतने बड़े करामत वाले आप हैं तो दर्द क्यों हो रहा है आपको? ये कौन से चोर दरवाजे हैं झूठी मनगढ़ंत कहानियों को बताने के लिए कि बंदा आए और आके देखे कि कुर्ता फटा हुआ है और वहां पे कुछ छोटे मोटे खून के दाग हैं और कमर पे जो है खराशे हैं, वो देखे नोटिस करे तो सवाल करे। नोटिस कराने के लिए बुलाया आपने? अगर आप अभी सच्चे थे मुखलिस थे तो आप अपने कपड़े तब्दील करते,
लुंगी तब्दील करते और आप क्या नाम है सूखे हुए कपड़े पहन करके इस तरह से निकलते कि आपके मुरीदीन को पता भी नहीं चलता क्यों आपने शो किया, क्योंकि आप अपनी नावी को पॉपुलराइज करना चाहते हैं, पॉपुलर करना चाहते हैं, दुनिया में जो है आप बाहर लाना चाहते हैं, इस अकीदे को दुनिया के अंदर फैलाना चाहते हैं। बहरहाल तो हजरत ये सब चीजें मौजूद हैं, आप इनको अगर पढ़ेंगे तो आपको मिलेंगी। और क्या नाम है इसमें कोई शक नहीं है कि जो है ये सब चीजें मौजूद हैं, लेकिन हजरत का कहना है कि चूंकि ये सब शिरकिया बातें हैं, क्योंकि उस मुरीद का दूर से पुकारना शिर्क है, गैर अल्लाह को पुकारा, उसका ये एतिकाद कि मेरा शेख मेरी बात सुन लेगा ये भी शिर्क है, फिर हजरत वाला का ये एतिकाद देना कि तुम्हारे मुरीद ने बोला तो मैंने सुन लिया ये भी शिर्क है, और उसके बाद में मदद को पहुंच गया ये भी क्या नाम है मनगढ़ंत शैतानी और जो है मनमानी करामात हैं जो कि जिनका कोई शरई एतबार नहीं है। शेख हमारे यहाँ भी अक्सर लोगों का अकीदा ये है कि ये अहनाफ के पीछे नमाज जायज नहीं है, क्योंकि उनमें से अक्सर वो बिदती हैं, मुशरिकी हैं, उनका अकीदा सही नहीं है और हमने बात शेयर की आप लोगों के सामने जो कि मौजूदा जमाने के खवारिज में ये लोग भी खवारिज ही हैं। ऐसे अहदीसों में ये अकीदा पाया जाता है कि उनके पीछे उनकी नमाज खुद दुरुस्त नहीं है तो हमारी कैसे दुरुस्त होगी, उनका अकीदा सही नहीं। तो हजरत वाला हमने आपको मिसाल इसलिए सुनाई देवबंदियों की क्योंकि इनके पास ये खुराफात मौजूद है, ठीक है। अब इन खुराफात की वजह से हजरत तालिब रहमान साहब की नजर में, तौसीफ रहमान की नजर में और सैयद मेराज रब्बानी की नजर में ये सब ये लोग यानी ये देवबंदी उलमा सब काफिर हैं, क्योंकि ये कुफरिया अकीदे हैं। समझ में आ रही बात, जब ये उलमा काफिर हैं तो आज देवबंद का हर बच्चा बच्चा देवबंदी और हनफी बच्चा बच्चा इन्हीं उलमा की पैरवी करता है, कुफार की पैरवी करता है और इनके इतिकाद में इनके साथ है। तो मैंने कहा कि हजरत तालिब रहमान साहब, मैंने कहा कि शेख ठीक है अगर आपके आप फरमा रहे हैं कि ये लोग कुफरी अकीदे के हामिल हैं तो ये अकीदे तो उनके उलमा के हैं, थोड़े हर आदमी के जहन में इस तरह का अकीदा होता है। बोले नहीं, मैंने कहा कि शेख ये अकीदा बिलाशुबा कुफरिया है और अहले देवबंद या उलमाए मशायख देवबंद ये अकीदा रखते हैं, लेकिन हर देवबंदी इंसान, हर पब्लिक का आम बंदा, मर्द बल्कि औरतें तो सिरे से नहीं जानती, आम औरतें इन अकीदों को, बोले नहीं, चूंकि ये उनकी पैरवी करते हैं तो असल यही है कि ये उन्हीं के अकीदे पे है, गरचे उनको आज पता हो ना हो और वो उन्हीं के साथ उनका एक हश्र भी होगा, हर उम्मत अपने इमाम के साथ अपने पेशवा के साथ होगी और ये उनके अकीदों पर उनकी सब बातों पर है, लिहाजा ये सब लोग काफिर हैं बिला इस्तिस्ना। फिर उसमें उन्होंने कहा कि हाँ इनमें से देवबंदियों में से जिस इंसान के बारे में ये साबित हो जाए कि इसका ये अकीदा नहीं है जो उसके मशायख का कुफरी अकीदा है तो फिर वो काफिर नहीं होगा, उसको हम मुसलमान मानेंगे। समझ आई बात, वरना अमूमी तौर पर चूंकि सब लोग अपने उलमा मशायख को इन लोगों को अपना पेशवा मानते हैं तो वो उन्हीं के अकीदे पर है, चाहे हर बात तफसील से जानते हो या ना जानते हो। जैसे मिसाल है आप तो चलो तलबा है अभी, लेकिन तलबा है क्या आप इस्लाम की शरीयत की और बल्कि अहले सुन्नत वल जमा के अकीदे की तमाम तफसील जानते हैं क्या भाई है? मोहम्मद आजम नहीं है। जब आप मनाज सलफ की और अकीदे सलफ की सारी तफासिल नहीं जानते हैं फिर भी आप सलफी और अहले हदीस हैं कि नहीं है? तो फिर वो देवबंदी आम इंसान जो अपने उलमाए देवबंद के अकीदे की तफासिल नहीं जानता तो देवबंदी ही तो होगा, देवबंदी मानेगा नहीं मानेगा उसको घर से तफासिल ना जाने, भिजवा दीजिए हाँ हूं मैं। अब ऐसी सूरत में
जिन लोगों की पैरवी करके जिन लोगों के जरिए अकीदा सीख रहा है और जिनके लैंड बताए हुए रास्ते पर चल रहा है, जब वो खुद काफिर हैं तो जाहिर है वो भी काफिर होगा। ऐसे ही मान लीजिए यहूद नसारा के अवाम है, यहूदियों के अवाम नसरानियों के अवाम नहीं जानते सारे तफासिल, हर आदमी नहीं जानता कि ईसा मसीह अलैहिस्सलाम जो है अल्लाह के बेटे हैं नौजबिल्ला, उस तरह से हर इंसान को इस तरह की बातों में इंटरेस्ट भी नहीं है। बहुत से लोग आज के जमाने में दीन बेजार होते हैं लेकिन फिर भी अपने आप को क्रिश्चियन कहते हैं, तो क्या आप उन लोग मुवाहिद कहेंगे? जो उनके उलमा का हशर वैसी वो उनके अवाम का हशर। इस कायदे के मुताबिक तालिबुर रहमान साहब सबकी तफसीर करते हैं। मौलाना ये निजाम उल्टा है, अब जान लीजिए आप, ये उल्टी अकल की बात है, उल्टी और जहालत की बात है। ये इनको ये फर्क पता नहीं है कि जो है काफिर असली और काफिर तारी, नया कुफर तारी वाला काफिर और कुफर असली वाला काफिर, दोनों में फर्क है। काफिर असली जो है इसको लिख लीजिए आप, इसको लिखिए इस बात को यहां पे। ये जो बातें चल रही है सब हमारे दर्द का हिस्सा, ये बाहरी बातें नहीं है। सैयद तालिबुर रहमान साहब का जो कॉल हमने लिखा उस बताया, उसको मुख्तसर में आप लिख लीजिए और उनका ये शुभा लिखिए कि जो वो कहते हैं कि वो अपने इमामों के साथ है तो उनका एतबार सबका एक साथ हशर होगा, एक से शुमार के जाएंगे, जैसे कि हमारे अवाम हमारे साथ शुमार होते हैं, यहूद नसारा के अवाम उनके इमामों के साथ शुमार होते हैं। काफिर असली और काफिर कुफर तारी में फर्क है मशायख। यहूद नसारा ये कुफर असली के काफिर हैं, वो असल ये है कि वो कुफार हैं क्योंकि वो उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा असल में, जबकि मुसलमानों में कोई भी फिरका हो, मुसलमान अहले किबला में असल ये है कि वो मुसलमान है, असल ये है उनके अंदर। इमाम सुफियान थोरी फरमाते हैं हमारे इमाम हमारे अइमे सलफ में से अल असल इंदना अन्नासु मुस्लिमून फिल ज़ाहिर, अन्नासु इंदना मुस्लिमून फिल ज़ाहिर, असल ये है कि लोग हमारे नजदीक, लोग से मुराद यहां पे सब लोग नहीं बल्कि असहाबे क़िबला, अहले क़िबला में जितने भी लोग हैं, असल ये है कि वो हमारे नजदीक ज़ाहिरी तौर पे सब मुसलमान शुमार होंगे। ये अहले सुन्नत का अकीदा है, ये असल है कि जिसने कलमा पढ़ लिया वो मुसलमान है। अल्लाह के रसूल ने क्या कहा था उसामा से, है जिसके साथ उनकी लड़ाई हो रही थी और लड़ते लड़ते मरने के खौफ से उसने क्या नाम है कलमा पढ़ लिया, तो आपने क्या कहा, तुमने उसके सीने को चीर के उसके दिल में झांक के क्यों नहीं देखा? असल ये है कि जब उसने कलमा पढ़ा तो मुसलमान है, बात खत्म, चाहे वो उसने बचने के लिए पढ़ा हो, इसे हम नहीं समझ, हमें मतलब नहीं। असल ये है कि लोग हमारे नजदीक मुसलमान है सिवाय उसके जिसका कुफर जाहिर हो जाए, और कुफार के बारे में असल ये है कि वो कुफार हैं सिवाय उसके जिसका इस्लाम जाहिर हो जाए। समझ आ रही बात कि नहीं आ रही मशाइख? जी शेख, जी शेख, आप लोग इस बात से इत्तेफाक कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? जी शेख, बिल्कुल जी शेख, अच्छे गलत है बताइए आप। माने यहूदी हो नसरानी हो वसनी मजूसी बूजी और कोई भी हो, वो असल के एतवार से काफिर है गैर मुस्लिम है, तो उनमें से वही बंदा मुसलमान शुमार होगा जिसका इस्लाम जाहिर होगा, पता चलेगा। और मुसलमानों में सब मुसलमान शुमार होंगे
सिवाय उसके जिसका कुफर जाहिर हो जाए। अब उन्होंने मिसाल अगर अहले हदीसों की दी जा रही है कि अहले हदीसों में कि हर बंदा अहले हदीसों और अपने उलमा के और अपने सलफ के तमाम मसाइल नहीं जानता, फिर भी अहले हदीस है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि वो साहिब क़िबला तो है ना, मुसलमान तो है ना, असल में असली तौर पर तो मुसलमान है ना, तो मुस्लिम असली है, लिहाजा वो जिस मनहज पे चल रहा है, चाहे दो तीन बातों को जानकर चल रहा है, वो उसी मनहज का मुस्लिम शुमार होगा मुकम्मल तौर पे। तो देवबंदियों को, बरेलवियों को, चूंकि वो असहाब क़िबला हैं, अहले क़िबला हैं, तो असल यही है कि वो मुसलमान है, फिरका भी असल यही है कि वो अपने अपने फिरके में है, कोई बात नहीं, आप उनकी उनको उस फिरके के अंदर होते हुए असल उनमें कुफर करार दे रहे हैं कि वो तो कुफार है, ये गलत कल्बुल बवाजी नहीं, समझ में आ रही बात कि नहीं आ रही। जी शेख, इसलिए ये लोग, इनसे बच के रहिए आप लोग, मेराज रब्बानी हो, तौसीफुर रहमान हो, तालिबुर रहमान हो, या इन जैसे इनसे मुतासर, इनके ही दुम छल्ले, इनके ही मुरीदीन और इनके ही पीछे आगे पीछे दौड़ने वाले जालियात में और मुस्लिम जगहों पर काम करने वाले, चाहे वो उलमा और दुआत क्यों ना हो, और या अवामुन्नास जो उनसे मुतासर होकर के एजेंस बन जाते हैं, जो इनसे मुतासर होकर एजेंस बनता है ना, वैसे ही होता है। और माफ कीजिएगा, ये इनका जो मनहज है वो अहले हदीसों का मनहज नहीं है, सलफ का मनहज नहीं है। और एक वजह क्या है इस तरीके पे जाने की, क्योंकि ये लोग असल बुनियादी तौर पर ये अहले हदीस नहीं थे, असली एतवार से अहले हदीस नहीं थे ये लोग। मेरा जबानी भी नए नए अहले हदीस हुए हैं, जब भी हुए हो, ये असल में बरेलवी थे, तालिबुर रहमान और तौसीफुर रहमान दोनों सगे भाई हैं, ये लोग अहले हदीस नहीं थे, जैदी थे, जैदी शिया राफिजी, जैदियत छोड़कर के ये लोग क्या नाम है इस अहले हदीसों में आए। समझ आ रही बात कि नहीं आ रही मशाइख आप लोगों को? जी शेर। तो जिस तरह बरेलवियों के यहां अपने मुखालिफिन की खुल्ला खुल्ला तकदीर है, राफिजा अपने मुखालिफिन की तकदीर करते हैं, तो अकलियत और जहनियत तो वही है ना, गर्चे अहले हदीस मनहज पे आ गए। हम आज नहीं कह रहे कि आज के वक्त में वो तालिबुर रहमान अहले हदीस नहीं है, अहले हदीस है वो, मेरा रब्बानी भी अहले हदीस है, अहले हदीसों के मनहज पे चलते हैं, लेकिन उनकी वो जहनियत जो तकफीर के मसले में धड़ल्ले से कुफ्र, अरे मेरा रब्बानी एक मरतबा हमारे कदमे में आ गए सन 2008 के जमाने की बात होगी, 9-10 की याद नहीं हम किस वक्त, क्योंकि हम थे नहीं उसमें, हम मदीना में थे, हमारे यहाँ भी कॉन्फ्रेंस थी, बड़ा जलसे होते हैं हमारे यहाँ भी, जलसे बड़े बड़े कभी कभार होते हैं, उसमें मेरा रब्बानी को बुलाया गया। हमारा जो कस्बा है वो अहले हदीसों का है, लेकिन हमारे कस्बे से, हमारा कस्बा जो बड़ा मतलब पॉलिटिकली एक टाउन एरिया शुमार होता है, तो उस कस्बे का के दो जुज हैं, एक जुज अकबर, जुज में असगर, मतलब एक बड़ा हिस्सा है छोटा, जो बड़ा वाला हिस्सा है वो हमारा वाला गाँव है और वो अहले हदीस का टोटल, और जो छोटा वाला हिस्सा है जो पॉलिटिकली वोट और चुनाव और इलेक्शन के हिसाब से एक ही चेयरमैन बनता है उसका, तो वो दूसरा वाला हिस्सा जो है उसमें अहले हदीस जलसा होता है, कोई बड़ा बड़ा, तो सब लोग जाते हैं। मेरा रब्बानी जब ये बोला है तो कोहराम मच गया इलाके में, फितना बरपा होने के हालात। जब मैं इंडिया वापस आया मदीने से तो तब मुझे सुनने मिला, बहुत पहले की बात है, हमारे घर के हमारे भाई भाई और हमारे दूसरे खानदान के लोग कह रहे हैं मौलाना ऐसे हालात हो गए थे कि उधर की बरेलवी रजवी हमारे खिलाफ लगता चढ़ाई करने के लिए दौड़ जाएंगे, जिहाद बोले उस दिन जिहाद का तसव्वुर किया हम लोगों ने कि आज अब जा तो मरेंगे या मार देंगे अल्लाह की राह में, आ जाए कोई भी लड़ने के लिए या तो गर्दन कटेगी या काट देंगे, उस दिन जिहाद का असली एहसास हुआ बोले हम।
है ना, मुसलमान मुसलमान को लड़ा दिया आपने, आप तो वहां से चबू चक्कर हो गए। और एक आम पब्लिक का एक आम इंसान सोच रहा है कि हम अगर लड़ाई होती तो ये दीनी लड़ाई है और जिहाद होगा, ये या तो हम मरेंगे या हम मार देंगे सामने वाले को। हजरत वाला ये लोग दर्जे अहले हदीस हैं, मेरा जबानी हो या ये लोग हो, लेकिन हकीकत ये है कि इनकी ज़हनियत वो बरेलवी वाली है, तकफीर वाली। लेकिन हम उनको बरेलवी नहीं कहेंगे, बल्कि ये तकफीर की वजह से हम कहेंगे कि खवारिज की ज़हनियत है जिसको लेकर ये लोग चल रहे हैं। किस तरह से तकफीर करना, ये खवारिज का काम है। लिहाजा आप लोगों को इनसे बचना है। बाकी रही बात रिजवान आलम का ये कहना कि किस किस किसको फॉलो करें, किस किस से बचें, जितने भी समाज तज़िल तिलकल फ़ाकुल्ला, हदीस के अल्फाज जानते कि नहीं आप हदीस को, तज़िल तिलकल फ़ाकुल्ला, उन सबको छोड़ दो, जितने भी मैदान में काम कर रहे हैं इस तरह के लोग, जिस पर भी शुभ है सबको छोड़ दीजिए। आप खुद आलिम दीन हैं तो आप दीन के अपने इस मनहज पे आपको शीर तो पढ़ाया जा रहा है, आपके पास किताब व सुन्नत आपने पढ़ ली, हदीस पढ़ रहे हैं आप, तफसीर पढ़ते हैं और आप अकीदा पढ़ते हैं, मनहज पढ़ते हैं, आप इसके मुताबिक खुद में एक दाई बनिए ना, क्यों दूसरों के पीछे। अगर शेख अवाम को ये बात बताएंगे तो वो कहते हैं कि देखो इन लोगों के एक दूसरे को बस टांग खींचते रहते हैं और कुछ काम नहीं है इनका, ऐसी बातें सुनने में आती हैं शेख, उनको समझाना तो बहुत मुश्किल है। पहले नंबर अपने आप को ऐसा मोतबर दाई पेश कीजिए कि अवाम आप ही की बात माने, मोतबर दाई बनाइए अपने आप, डायरेक्ट क्यों खाली कीचड़ उठा लेंगे आप। लेकिन हाँ, जब आप दावत का काम करेंगे और दीन की सही बातें आप दलील से रोशनी में रखेंगे तो आपकी चाहे एक ही बात कहें तो लोग सही बात होगी तो मानेंगे, और ना माने क्या फर्क पड़ता है, पूरी दुनिया मुखालफत करे करने दे, कोई एक बात तो सुनेगा, नहीं सुनेगा ना सुने, तो क्या आप दुनिया के अकेले इंसान होंगे जिनकी बात नहीं सुनी जा रही है। हदीस में आता अल्लाह के नबी ने फरमाया कि राय तो नबी या माहु रजुलान, वो राय तो नबी माहु रजुल, वो राय तो नबी वाले में वाले से माहु रजुल वाले से माहु अहद, कि मैंने देखा एक नबी को किसी के पास दो लोग हैं जिन्होंने उसकी बात मानी थी, एक नबी को देखो उनके पास एक आदमी उनके साथ है कयामत में उठने वाले लोगों में, और मैंने नबी को देखा उनके साथ कोई नहीं है। ऐसे नबी भी गुजरे कि जिनकी बात किसी ने नहीं मानी, तो क्या मतलब वो नाकाम थे, वो अपने मिशन में नाकाम नहीं थे, उन्होंने अल्लाह ताला का हुक्म पहुंचाया, उनका मिशन सिर्फ वमा अलैका इल्ला आप पर तो सिर्फ पहुंचाना मकसद, ये काम उन्होंने कर दिया, नबी ने कर दिया, पहुंचाइए बात को, कहिए लोगों से, बताइए, मानना ना मानना तो उनकी बात, आप इससे ना डर है कि लोग ऐसे कहते, कहने दीजिए कहते, लेकिन जो बात भी आप कहें दलील से कहिए, यकीन से कहिए, पूरे एतमाद और पूरे मतलब एतकाद के साथ कहिए, दिल की आवाज निकल के आएगी तो लोग आपकी बात मानेंगे, चाहे एक ही बात और नहीं मानते तो कोई बात नहीं, ना माने आप अपने मौके पर जमे रहिए। लिहाजा ये बहुत बड़ा फितना है जो हमारे अहले हदीसों में पाया जाता है। हजरत वाली यही तो बड़ी ताज्जुब की बात लग रही है, तो आपको बता दिया ना क्यों पाया जाता है, इसकी वजह पीछे से आ रही है ना, जिन लोगों में की जुबानों पे है वो खुद में असल में हदीस तरबियत याफ्ता नहीं है, वो उनकी ज़हनियत उनकी फितरत असल जिस पर वो बचपन से पले बड़े जिस माहौल में उन्होंने आंखें खोली वो माहौल हदीसों वाला नहीं था। यहां से खराबी आई है बस और कुछ नहीं, वजह यही है। हम तुम या हम शुमा जो लोग होते हैं अवाम, हमारे अवाम या हमारे अहले हदीसों में जिनका खानदानी तौर पर जो अहले हदीस है वो लोग, अगर क्या नाम है उनमें से कोई आलिम हो
या कोई दाढ़ी हो या कोई इस तरह का, और वो इनकी तरह का काम करता, तो वो इन्हीं से बताते रहे, बात खत्म हो गई। वो जहालत की वजह से मसला आया। उसका अपना कोई वजूद नहीं है, वो दूसरों ही की बात मानता है, उन्हीं की बात, क्योंकि जालियात में जो लोग रहते हैं ना मदीने में सऊदी में, तो जालियात के अलग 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 शहरों में अलग अलग इलाकों में अपने मकतब होते हैं। तो चूंकि इन लोगों का बहुत दबदबा है, तो फिर छोटे छोटे जो दाई है ना, वो बेचारे अपनी आवाज उठा नहीं पाते हैं, और ना ही बहुत से ज्यादा इल्म भी बहुत नहीं होता उनके पास, तो वो उनके उस दबदबे के तहत दब जाते हैं, तो उन्हीं के साथ साथ उन्हीं की जुबान गाने लगता है। उसके पीछे उनकी कमजोर शख्सियत है, और कमजोर शख्सियत की वजह इल्म ना होना। अरे जरूरी नहीं कि आपके पास इल्म बहुत ज्यादा हो, लेकिन आप कम से कम उलमा से तो जुड़े रहे। जो मोतबर उलमा है हमारे यहाँ, आपको अगर कोई नजर नहीं आ रहा तो ठीक है, आप कम से कम अरबी उलमा के साथ जुड़िए। बड़े बड़े मशायख के दर्स आपके पास, उनके फतावे, उनके दर्स मौजूद हैं, उनको पढ़िए आप। हम नहीं कह रहे आप हमसे जुड़िए, आप या इदारे से जुड़िए या किसी और से, नहीं। जो लोग मोतबर उलमा है, संजीदा उलमा है, चाहे कहीं भी हो और मनहज सलफ पर चलने वाले, उनसे आप जुड़े रहिए। फरागत के बाद भी सवाल जवाब है, पूछना है, इल्म का सिलसिला जारी रखें आप।